आज तो लंबा जाने वाले हम लोग। सामने कॉफी है। नानी? お前はもう死んでいる。This could be us. So back to what I was saying. Could be us. चलिए शुरू करते हैं। So finally we are going on a ride. चाहे मुझे जितना लेट हो, फिलहाल अभी 9 बजे है और हम 9 बजे ही बाहर निकल गए। और सामने पुलिस है। आज तो हम जाने वाले हैं। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा। खैर हमें कोई टेंशन नहीं है, हमारे पास तो सब कुछ है। इस वजह से सामने कॉफी है। ये फंस गया सीएम। A few moments later. जैसा कि आप देख सकते हैं, हो जाएगा ऐसे हो जाएगा। मोबाइल नहीं, मोबाइल नहीं है। One eternity later. थैंक यू। आज हमारा अल्कोहल मौत को छू के टक से वापस आ सकता। चेक भी हो गया है और अब हम निकलते हैं अपने अल्कोहल चेक के बाद। मुझे तो लगा कि आज फिर लाइसेंस चेक होगा और जो भी लोग का होता है। पुलिस से डरने का नहीं है भैया, आप भी कोऑपरेट विद देम। उन लोगों के साथ कोऑपरेट कीजिए, बस जैसा जैसा वो कहते हैं वैसा करिए। हाँ, लगता नहीं कि आज तेल मिल पाएगा हमें। 2000 years later. फिर अपन चलेंगे। प्याज का डालिए। ब्लॉक करते हैं। हाँ समझ लीजिए। अभी जैसे स्टार्टअप ही किया, 1-2 दिन हुआ है, एकदम न्यू है अभी लाइन में, तो प्रैक्टिस ही कर रहे हैं अभी। हालांकि अभी ऑन है ब्लॉग। हाँ कैमरा चालू है। फ्यूल अप हो चुका है, अब हम चलते हैं थोड़ा राइड पे। एक बार मैं ऐसे ही बच के भाग रहा था पुलिस से, बट अगर आप लोग चाहे तो आप लोग कटवा सकते हैं चालान, तो वही सबसे सेफ तरीका है। अब तो आदत हो गया है यार पुलिस लोग के साथ, कोई छाप नहीं है। अब हम लोग जा रहे तरफ फिर से घर की तरफ।
एक राउंड से यहाँ से हैं, हमें ब्लॉग में बहुत कुछ मिल रहे हैं। इसमें यहाँ जाना है अपन को राइट, एक चक्कर अपना पूरा हो चुका है। सिग्नल होगा, सिग्नल होगा, सिग्नल निकल गया यार। मुझे सिग्नल मिला था, अच्छा मुझे सिग्नल पे चले जाते। सिग्नल मिल गया था, मुझे सिग्नल पे नहीं जाता। कौन कॉल कर रहा भाई, ये कॉल मत कर, मुझे अपने को निकलना है बहुत दूर। आता होगा अपना दोस्त, उसका इंट्रो दे दूँगा इस वीडियो में, तो टेंशन नहीं है, उसमें वीडियो में हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा स्मूथ राइड, अनप्लेजेंटली।
चल अपने रास्ते पे चले, टेंशन नहीं। तो आज एक्शन लेते हुए चलो आज पैराडाइज से चलते हैं, काफ़ी भीड़ था वहाँ पर। तानने का मजा ही कुछ अलग है, बाइक ताने नहीं तो फिर कैसे होगा। ब्रो चचा के पास रुकना पड़ेगा।